40 साल से हम ये काम कर रहे हैं। पहले तो ट्रेडिशनल तरीके से काम को किया जाता था, मशीन से नहीं किया जाता था, मैनुअल तरीके से किया जाता था। लेकिन अब हर चीज़ की मशीनरी है हमारे पास, मिल्किंग की, फीड की, हर चीज़ की मशीनरी है। टोटल एनिमल्स इस फार्म पे 405 है, जिसमें से 205 मिल्किंग है, बाकी प्रेगनेंट एंड इंसेमिनेटेड। हमारी डेली की मिल्क प्रोडक्शन 4500 लीटर्स है, जिसमें से 2500 लीटर नेस्ले हमसे परचेज़ करता है और 1500 लीटर्स हम एंग्रो को देते हैं। डेली की जो मिल्क है उसको प्रॉपर तरीके से टेस्ट किया जाता है, उसका फैट, उसका एलआर, उसकी थिकनेस को चेक किया जाता है। उसके बाद ही नेस्ले और एंग्रो हमसे मिल्क का परचेज करते हैं। अगर हम इनकी फीड की बात करें तो 4 से 5 डिफरेंट तरह की हम इनको फीड दे रहे हैं, जिसके अंदर सैलेज है, जिसके अंदर वड्डा है वो हम अपना बना रहे हैं, और इसके अंदर रोड ग्रास है और डिफरेंट तरह की चीज़ें हैं जो हम इनको दे रहे हैं। ये वेदर पे डिपेंड करता है, हर सीज़न की हम अपनी अलग फीड इनको दे रहे हैं। अगर हम इस काम के बारे में बात करें तो डेयरी फार्मिंग एक बहुत ही इंटरेस्टिंग काम है। अगर आप इसके अंदर अच्छा सीमेंट इस्तेमाल करते हैं, अच्छा सीमेंट उठाते हैं, और फिर आप 8 से 9 महीने बच्चे का वेट करते हैं, तो आपका इंटरेस्ट डेवलप होता है इसके अंदर। ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग काम है। और अगर हम मिल्किंग की बात करें तो ये टोटल ऑटोमेटेड और मैकेनाइज्ड सिस्टम है, जिसके थ्रू हम मिल्किंग कर रहे हैं। अब हम आपको मिल्किंग का सारा प्रोसीजर भी समझाएंगे, दिखाएंगे। ये टोटल 4 शेड्स की डेयरी है, जिसके अंदर 400 to 500 एनिमल्स हैं। लेकिन अब हमारी 2 शेड की और नई डेयरी बन रही है, जहाँ मुख्तलिफ एनिमल्स को इम्पोर्ट करेंगे और वहाँ पे इस काम को एक्सटेंड करेंगे।